वेलकम बैक गाइस मेरे चैनल में। और आज मैं आपको Honor 7C की अनबॉक्सिंग बताऊंगा। और ये देख सकते हैं आप ब्लू बॉक्स, और यहाँ पे देख सकते हैं ओक्टो कोर CPU X Multi 1 3 GB रैम है एंड 32 GB रोम। एंड्रॉयड OS है 8.0 विथ EMUI 15.72 सेंटीमीटर HD प्लस डिस्प्ले है, फुल स्क्रीन 13 MP प्लस 2 MP रील कैमरा, ड्यूअल कैमरा, एक 13 MP का है और एक 2 MP का है। फ्रंट कैमरा 8 MP का है, 4G रेडी, जियो भी लग सकती है, फिंगरप्रिंट सेंसर, फेस अनलॉक, 3000 mAh बैटरी टाइपिकल। और यहाँ पे मैं इसे खोलूँगा तो यहाँ पे ये स्टिकर्स आते हैं, ये पिन है, ये मोबाइल अलग रख देते हैं अभी। इसके अंदर आता है ये देख, ये सिर्फ चार्जर ही आता है, ईयरफोन आजकल नहीं आते मोबाइल में। तो इसे निकालते हैं। तो ये जो है यहाँ पे सिम डालने को खोलने का काम आती है। तो स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे कैमरा, ड्यूअल कैमरा, फ्रंट कैमरा, ड्यूअल कैमरा 2, ये 20 मेगापिक्सल का और ये 8 मेगापिक्सल का। और यहाँ पे सब है, ये फिंगरप्रिंट सेंसर। यहाँ पे मैं चालू करूँगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं फिंगरप्रिंट यूज़ करके दिखाऊंगा। देख सकते हैं बंद है, मैंने फिंगर लगाई और ये अपने आप चालू हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारी फीचर्स है, फेस अनलॉक भी है। बस इसमें वीडियो कॉलिंग नहीं है, बाकी आप व्हाट्सएप भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें ऑटो है, जैसे आपको जितनी उसके हिसाब से जितनी ज़रूरत है उतनी हो जाएगी। जैसे मैंने अभी 0 किया हूँ तो अभी जितने की ज़रूरत है ऑटो कर दिया, देखिए अपने आप हो गया। सब नेट सब चलेगा। यहाँ पे पहले से एल्फपंत नाइट्रो गेम आता है, किंगडम्स आता है, और ये पजल पेट्स आता है। एक ड्रैगन वाला भी था पर मैंने उसे इंस्टॉल मार दिया है। और बहुत कुछ आता है यहाँ पे। हम वो फेसबुक भी पहले से आता है, देखिए। यहाँ पे अभी सिम नहीं डाली क्योंकि अभी नया नया आया है, इसलिए यहाँ पे मैं सर्च मारूंगा। सेटिंग्स को, यहाँ पे सेटिंग्स, ये यहाँ पे देख सकते हैं आप सब। यहाँ से वाईफाई, डिवाइस कनेक्टिंग, 32 GB रैम, 32 GB आती है पर 23 बची मिलती है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें पहले से डाउनलोड होते आती है। तो यहाँ पे अभी देख सकते हैं 18.98 GB फ्री है, स्टोरेज क्लियर, सब चीज़ का इधर यहाँ पे है। यहाँ पे मैंने क्लियर कर दिया हूँ। तो प्लीज़ इसे मैंने अमेज़ॉन से मंगवाया हूँ, तो आप भी इसे ख़रीद सकते हैं सिर्फ 10,000 में। तो ये था आज का मेरा वीडियो, थैंक्स।